हाय फ्रेंड, जय गोपाल जय गोमाता। तो आज वीडियो रे भी किसी सेलर पठेइचंती वीडियो जोटा कि शेयर करिवार अछि आपन संगे कहीं ना आज वीडियो रे किछिटा सस्ता गाय कहीं बहुत लोग सस्ता रे गाय खोजती तो सेमानक पई ए वीडियोटी। तो आपन को जदि सस्ता गाय दरकार माने बहुत कम प्राइस रे ताले आपन ए वीडियो को प्रिफर करि परिबे। तो वीडियोटी को पूरा देखंतु, गाय गुडा कोन केमती अछि सेटा भी देखंतु, तापर जाय कि आपन जाय कि लोकेशन ने विजिट करंतु, तापर आपन गाय किनंतु। आउ जदि को माने जो माने कि गाय बिकिया को चाहते बिकिया को प्रॉब्लम होउची से माने ए वीडियो रो डिस्क्रिप्शन में मो नंबर अच्छी जोटे कि व्हाट्सएप नंबर। तो आपन से व्हाट्सएप नंबर रे आपन को वीडियो शेयर करंतु, ता सहित पूरा डिटेल आ एड्रेस शेयर करंतु, ता फल आपन को वीडियो मो वीडियो जरिया रे समस्त को शेयर हम जो थे कि पूरा ओडिशा रे सब जगह समस्त वीडियो को देखिए आपन को कॉल करेंगे जो थे कि आपन को सेल करने को इजी हो। तो से आपन वीडियो को पूरा देखो, सब्सक्राइब करूँ, लाइक करूँ आ नोटिफिकेशन बेल आइकन दबाई दिंतु कहीं जो फर्स्ट वीडियो जीव आपण पाखक तुरंत पहुँच जाव। तो अपडेट आपड़ जापर कि कौ गायर केते प्राइस ओडिशा मार्केट रे। चलतु वीडियोटी को पूरा देखो। प्रथमे जड़े भाई पठेइचंती पारादीप बालीझर। तो जो माने पारादीप अंचल अच्छा से माने शायद गाय को जाइए विजिट करंतु देखंतु। जमती कि से फर्स्ट गायटी पठेइचंती देखि पाचंती। तो ये सेकेंड लैक्टेशन गाय। तो यार जो मिल्क कैपेसिटी अच्छी बर्तमान 8 लीटर मिल्क कैपेसिटी, 2 मासर गर्भ अच्छी। आ गाय को कंडीशन भी देखुंती बहुत बेस्ट अच्छी। सेकेंड लैक्टेशन ने आपन को जदि गाय दरकार बहुत लोग खोजती कि बहुत कम प्राइस है, तो आपण माने ए गायटी को नहीं पारिबे। तो ए गायर प्राइस से रखिचंती 25,000 टका। 25,000 टकर आपन ए गायटी को नहीं पारिबे। तो आपन को जदि ए गाय नंबर अच्छी ताले आपन को से पारादीप रो जो डिस्क्रिप्शन में लोकेशन अच्छी, तो सेठी जाइए तांको कांटेक्ट नंबर नियंतु, तांको कांटेक्ट करंतु और डायरेक्ट विजिट करंतु। नेक्स्ट गायटी भी से पठेइचंती। तो से यार भी थर्ड लैक्टेशन। तो यार प्राइस भी बहुत कम अच्छी। तो 12,000 टका एटा अच्छी। तो आपन जाइए विजिट करंतु। तो तांको पाखरे आउरी भी गाय अच्छी जोटा कि से शेयर करि नाहंती किंतु बिकिया चाहते। तो आपण मैंने डायरेक्ट कांटेक्ट करंतु आ मिल्क वगैरह जहाँ चेकिंग करिया कथा करिके सेठू आपण गाय को आनंतु। तो नेक्स्ट वीडियोटी आछि भद्रक रो pirhat। तो प्राय भद्रक रो लोक माने जानी थिबे, जो माने भद्रक रे रहउचंदी से माने pirhat एरिया जानी थिबे। तो सेठी जने भाई गाय बिकिया को चाहउचंदी, से दुटा गाय आ किछि बाछुरी भी से बिकिया को चाहउचंदी। तो जमती कि से देखि पाचंती ए गायटी को से कहउचंदी कि यार प्राइस जोटा होची 14,000 टका, 5 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी अच्छी। तो आपन को जदि 14,000 टकर गाय दरकार तो आपन ए गाय को प्रिफर करि परिबे। ता सहित से किछिटा बाछुरी भी रखिचंती। आ ए गाय भी गोटे बाछुरी गोटे अच्छी जोटा कि 5,000 टका से कहचंदी। 5,000 टकर दीटा बाछुरी भी आपन को मिल जिवो। तो आपन जदि भद्रक एरिया रे ताले आपन डायरेक्ट तांको कांटेक्ट करंतु, तांको एड्रेस रे पहुंचंतु कहीं ना से ए गाय सब बिकिया को चाहउचंती। तो आपन को जदि ए गाय दरकार तो आपन माने तांको डायरेक्ट करने से आउटे गाय भी पठेइचंती जेमती देखि पारचंती। तार यार प्राइस 24,000 टका कहचंती। तो यार डिटेल्स एते नै किंतु आपन तांको डायरेक्ट कांटेक्ट करंतु, कांटेक्ट करी आउरी डिटेल नियंतु आ जाई कि विजिट करंतु। खाली आपन को ए वीडियो रे आपन को खाली सिंपल इन्फॉर्मेशन मिल जिवो कि ए भाई गाय बिकिबार अछि आ कोन प्राइस भी आपन जानले। तो ए रेंज रे से 24,000 18,000 12,000 तांकर ए रेंज रे सब अछि। तो आपन माने को जदि किनिबार अछि तो आपन जाई कि तांको संगे कथा होंतु आ गाय किनंतु। तो आपन को ए गायटी केमती लागला आपन माने कमेंट करंतु। आ जहार किनिबार अछि तो डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में नंबर नियंतु, एड्रेस अछि सेठी आ आपन तांको कांटेक्ट करंतु आ गाय किनंतु। तो ये गायटी जमती देखि पाचंती केन्द्रापड़ा रे एड्रेस आपन को जदि ए एड्रेस विजिट करिवार अछि तो आपन माने लोकेशन केन्द्रापड़ा रे जो नंबर अछि सेही नंबर रे आपन कांटेक्ट करंतु, कारणा डिस्क्रिप्शन ने सब नंबर अछि। तो सेही डिस्क्रिप्शन नो नंबर कांटेक्ट करंतु। गायटी एबे हाली पकेइ जे। तो ये होची थर्ड लैक्टेशन नो। तो गाय रो प्राइस जोटा अछि 36,000 टका। जेतोले आपन विजिट करिवे लोकेशन रे तापर गाय को देखंतु, मिल्किंग भी चेक करंतु, कारणा नुवा नुवा पकेइची तार सबू कंडीशन देखंतु। देखला परे आपण ताकू जदी बाय करिया को चाहउचंदी इठी भी नेगोशिएट हबो। तो आपण माने डायरेक्ट विजिट करंतु लोकेशन रे। आ वर्तमान प्राइस जोटा अछि 36,000 टका थर्ड लैक्टेशन। आ मिल्किंग कैपेसिटी होची 14 लीटर। तो आपण को जदी ए गाय दरकार ताहले आपण आसी विजिट करंतु, देखंतु गाय को, तापर जाय कि आपण प्राइस डिसाइड करिवे। काइना आपण सेठी रही कि जोटा कि आपण को जो मान को निहाती गाय किनिवार अछि से माने जाय विजिट करंतु लोकेशन रे। सब बळ पे मु आपण
आपको कहबी कि आप सब बेले लोकेशन विजिट करूँ से गाई को रियलिटी रे देखूँ कौन केमती कंडीशन अच्छी तापर जाकि आप गाई किणतु। तो आपण मैंने ये गाईटी जदि नबार अच्छी तो डिस्क्रिप्शन में नंबर अच्छी आप डायरेक्ट कांटेक्ट करेंगे। तो आज वीडियो आपण मानक केमती लगला आपण माने तो कमेंट करेंगे किंतु गोटे छोट इनफॉरमेशन आपण माने भी कमेंट करूँ कि ओडिशा मार्केट डेयरी फार्मिंग करबा केते दूर सक्सेस को माने सक्सेसफुल बिजनेस करि पाचंती डेयरी फार्मिंग रे से माने कमेंट करूँ तांको संगे कथा हेबी आउ तांकर किछिटा इंटरव्यू भी नहीं पारिबी। तो आपण माने कमेंट करूँ जो माने डेयरी फार्मिंग रे सक्सेसफुल अछंती तो तांको डायरेक्ट मु कॉल करी आउ तांको संगे कांटेक्ट करी केमती सक्सेस हेले से सबू इनफॉरमेशन नबा आपण संगे शेयर करिया। तो आपण माने जो माने सक्सेसफुल होइचंती से माने जदि मो चैनल जरिया रे किछिटा इनफॉरमेशन दे पारिबे ताले चासी मान को हेल्प होबो। तो से माने मते डायरेक्ट कांटेक्ट करि परंतु डिस्क्रिप्शन में नंबर अछि। तो आपण माने हेल्प करंतु कि डेयरी फार्मिंग ओडिसा रे कोन केमती होउची आ केते प्रॉफिटेबल से सब आपण भी जो माने डेयरी फार्मिंग करूचंती से माने कमेंट। तो तापर आम आहरी डीप्ली जीवा ता ऊपर विषय डिस्कस करवा आहरी वीडियो बनैबा। तो आपण माने कमेंट करंतु से हिसाब रे आपन को इनफॉरमेशन मिल जिवो। तो चलंतु पुणी भेटबा गोटे नुआ वीडियो से पर्यंत जय गोपाल जय गोमाता।